खास होम्योपैथिक चैनल पर आपका स्वागत है। चैनल के माध्यम से हम जानेंगे डॉक्टर नवीन चंद्र पांडे द्वारा विभिन्न बीमारियों का होम्योपैथिक पद्धति से उपचार। होम्योपैथी को पैदा करने में डॉक्टर हनीमैन का पूरा ही योगदान है। डॉक्टर हनीमैन ने होम्योपैथी को की शुरुआत करी। उसके बाद इनका जन्म जो है 10 अप्रैल 1755 में हुआ। तो 1700 के लास्ट के आसपास में होम्योपैथी का एक दवाई निकली, दूसरी निकली, इस तरह से दवाइयाँ डॉक्टर हनीमैन जी ने निकालते गए। 1800 के तक 1843 में इनकी मृत्यु हुई। तब तक हनीमैन जी ने काफ़ी हद तक होम्योपैथी में कई नए आविष्कार किए। उसके बाद कई आविष्कार अन्य डॉक्टरों ने करे, डॉक्टर एलन ने करे। इसके अलावा कई अन्य डॉक्टर हैं, बहुत ढेर सारे डॉक्टरों के नाम हैं, उनका नाम जी ले जाऊँगा कि बहुत ढेर सारी लंबी लिस्ट हो जाएगी। उन लोगों ने आविष्कार किया। इसी तरह से होम्योपैथी को आगे बढ़ाने में इसके साथ साथ में कुछ कंपनियों का बहुत बड़ा योगदान है। WS विल्मर स्वाबे जर्मन ने बहुत ज़्यादा योगदान किया। उनने अपने डाइल्यूशन दिए, अच्छी क्वालिटी के डाइल्यूशन दिए और अच्छी क्वालिटी के मदर इंचर दिए, अच्छी क्वालिटी की बायोकेमिक दी और साथ में बढ़िया क्वालिटी के इनने ट्राइसोशन दिए। और साथ में WS विल्मर स्वाबे जर्मन ने सन 96 से पहले काफ़ी हद तक इनने कुछ पेटेंट आइटम भी दिए। जैसे मेरे पास में एक पेटेंट आइटम है भी। इस तरह से WS ने काफ़ी अच्छी पेटेंट आइटम दिए। उन पेटेंट आइटम के बारे में भी बात करेंगे। और साथ में 96 के दशक में 1996 में WSI डॉक्टर विल्मर स्वाबे इंडिया प्राइवेट लिमिटेड करके कंपनी इंडिया में स्थापित हुई। उसने भी कई डाइल्यूशन वही अपनी पहचान बनाई और डाइल्यूशन दिए, मदर इंचर दिए, बायोकेमिक दी, साथ में ट्राइसोशन दिया। इसके साथ में कई ढेर सारे उनने पेटेंट आइटम दिए जिनसे होम्योपैथिक में को आगे बढ़ने में बहुत सा योगदान मिला। उसी के बारे में आज बात करने जा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर NC पांडे, नवीन चंद्र पांडे, होम्योपैथिक पद्धति से, होम्योपैथिक विधि से समस्याओं का समाधान बताने के लिए डेली प्रस्तुत होता हूँ। जो आज मैं प्रस्तुत हो रहा हूँ आप लोगों के सामने पर WS और WSI कंपनी की पेटेंट आइटम के बारे में बताने के लिए एक एक करके सारे पेटेंट आइटम के बारे में बताऊँगा आप लोगों को कि कौन कैसा है, कौन किस तरह का है, इसको कैसे यूज करना चाहिए, कैसे खाना चाहिए। और साथ में मेरे क्या ओपिनियन है WSI और WS कंपनी के पेटेंट के बारे में। जो हमारे चैनल में आज पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन का दबाना ना भूलें। और साथ में जो पुराने हमारे लोग हैं या अन्य लोग जो भी आ रहे हैं प्लीज़ लाइक का बटन जरूर दबाएं, क्योंकि जो भी आदमी मेहनत करता है, यूट्यूब में चैनल बनाता है, उसको लाइक करना बहुत प्यारा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। और साथ में अपने दोस्तों को व्हाट्सएप में, फेसबुक में, इंस्टाग्राम में, ट्विटर में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। किसी भी चीज़ का आपका वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। आपका कमेंट का इंतजार रहेगा। चलिए जानते हैं कि इन पेटेंट के बारे में जानते हैं कि किस तरह से इसको यूज़ करें, कैसे लें। बच्चों को लगातार कफ लगातार बनते रहता है। अगर 5 महीने से लेकर 5 साल तक के बच्चे को कफ बन रहा है, कफ लगातार कफ की टेंडेंसी हो रही है, क्रॉनिक कफ हो रहा है, तो उसके लिए WSI कंपनी की टूसिकिन करके आती है मेडिसिन, जिसकी बहुत बेहतरीन रिजल्ट है। कफ के लिए बहुत बढ़िया रिजल्ट है। जानते हैं इसमें कौन कौन सी मेडिसिन मिक्स है, किस तरह से लेना चाहिए, कितने पे MRP का है, उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जानते हैं मेडिसिन कौन सी मिक्स है इसमें अमोनियम सल्फ इसमें है, 3X में है, ब्राटाकार्ब इसमें है, टोसरा इसमें मिक्स है, इपिकाक जैसी बढ़िया मेडिसिन मिक्स है इसमें। और साथ में स्पॉन्जा टोस्टा है इसमें, जिसके कफ होने की जो टेंडेंसी होती है, बार कफ बनता है, उसको पूर्ण रूप से ख़त्म करती है। और जो मेरे पास यहाँ पड़ा हुआ है 110 रुपये MRP का है। इसकी डोज जो है
दो गोली 3 बार से लेकर 5 महीने से लेकर 5 साल तक का बच्चा है तो 2 गोली 3 बार से लेकर 2 गोली 6 बार तक प्रयोग कर सकते हैं। अगर 5 महीने से छोटा बच्चा है तो 1 गोली 3 बार से लेकर 1 गोली 6 बार तक का प्रयोग कर सकते हैं। कब बनने की टेंडेंसी को पूर्ण रूप से खत्म करेगा। नई वीडियो के साथ में कल फिर मिलता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।